जी भाई, तो हल्की हल्की बारिश हो रही है। हम लोग आए ये श्रिम्प खाने के लिए ट्रक पे। पता नहीं, मुझे तो कोई सीन नहीं पता, ये मेरे बहन भाइयों के शौक़ हैं तो हम ट्राई करेंगे। क्या नाम है हम तो जगह? कोको श्रिम्प। तो हम आपको भी दिखाएंगे कि क्या सीन है, साथ रहें। बारिश हो रही है, दाढ़ी का नहीं पूछना यार, दाढ़ी गलती से एक साइड से उड़ गई थी तो दूसरी साइड से उड़ानी पड़ी। लेकिन बारिश हो रही है, हम श्रिम्प खाने हैं। अभी थोड़ी देर में बंद हो जाएगी। बेटा हमारे तो सही मजाक हो जाता भाइयों। असल में हम लोग जा रहे थे सैन एंटोनियो पिछले 3 दिन से, लेकिन आज फाइनली हमारा प्लान बना था जो कि हमने कैंसिल कर दिया। और अब लग रहा है कि अच्छा किया कि कैंसिल कर दिया, क्योंकि बड़ी तूफ़ानी किस्म की बारिश शुरू हो गई है और हम टेंट के अंदर बैठे हुए हैं, लेकिन हम फिर भी गीले हो गए और सर्दी भी लग रही है। सर्दियों का मौसम है। जिन तेज़ तूफ़ानों में लोगों के घर उड़ जाते हैं, उन तेज़ तूफ़ानों में हम श्रिम्प खाने आए और ये हमारा श्रिम्प ट्रक है। यहाँ पे बड़ा प्यारा सा श्रिम्प ट्रक है, छोटा सा, लेकिन अभी श्रिम्प आएंगे तो पता चलेगा कि एक्चुअली कितने मज़ेदार हैं। हमजा तुम खा चुके पहले श्रिम्प? यस सर। कैसे थे? बहुत अच्छे थे। बहुत अच्छे थे, मज़ेदार। चलो इसकी बात पे भरोसा कर लेता हूँ। तो कोको श्रिम्प देख के मुझे एक गाना याद आया जो मैं पाकिस्तान में बहुत गाता था। कोको श्रिम्प मुझे भी दो, कोको श्रिम्प मुझे भी दो। असल तुम यहाँ पे आ चुके हो पहले? क्या सीन है कोको श्रिम्प का? तुम्हें कौन लेके आया था कोको श्रिम्प में पहली बार? कैमरा शायद, तो डोंट वरी अबाउट इट, मुझसे ही काम चला लो। और अभी मैंने इससे पूछा यार क्या सीन है, किस तरह आपने यहाँ पे ट्रक लगाया हुआ है, कोई परमिशन वगैरह लेनी पड़ती है? तो उसने मुझे कहा इन्होंने सामने जो ये बिल्डिंग बनी हुई है इनसे परमिशन लिया है, इनको ये पे करते हैं और जो है ना इन्होंने यहाँ पे इस पर ट्रक लगाया हुआ है, इनको इसी चीज़ की इजाज़त इनसे मिली है। तो ये सीन है। बाकी इसका कोई परमिट लेना पड़ता है, जो मैंने अभी इससे पूछा है, मुझे अभी थोड़ी देर में बताएगा, तो देखेंगे कि क्या सीन है। उसूलन लोग इस पे बैठते हैं और इस पे रख के खाते हैं, लेकिन चूँकि बारिश हो रही है हम इस पे बैठे हुए हैं, इस पे हमने पैर रखी हुई है और ये हमारी टेबल है, हम इधर रखेंगे अपना खाना और इधर बैठ के हम खाएंगे। और ये सामने है हमारे ट्रक के व्यू। तो बहुत मज़ेदार है यार। हमेशा ऐसी चीज़ें अच्छी होती हैं, कार्ड पे हो ना उसका मज़ा ही कुछ अलग होता है, पता नहीं क्यों। लेकिन अब तक मैंने जितने भी कार्ड से चीज़ें खाई हैं सो फार अच्छी हुई हैं। तो हमेशा जहाँ पे भी आप कार्ड देखें ट्राई ज़रूर करें। ओके।